आज मैं आप सबको एक रेसिपी दिखा रही हूँ। बहुत सारे नॉर्थ ईस्ट के लोग तो ऑलमोस्ट पता ही होगा सबको। ये राई का साग है। इसको मैंने अच्छे से धो लिया और इसमें पानी डाला है मैंने। और ये जो आप ब्राउन ब्राउन सा ये देख पा रहे हो, ये है ड्राई बैम्बू। और इसमें मैंने थोड़ा सा अदरक काट के डाला है और नमक, बस ये। और इसको मैं 5 मिनट पकाया मैंने और ये बन के रेडी हो गया मेरा बॉयल साग। और ये बहुत हेल्दी होता है, आप सब भी खाइए और हेल्दी रहिए, बहुत टेस्टी है।